स्वीट पैरट्स ग्रुप के लिए और स्वीट पैरट्स ग्रुप की ओनर, फाउंडर और ऑर्गेनाइजर सम्माननीय सारिका मैम के लिए जोरदार तालियां। स्वीट पैरट्स ग्रुप के कन्वीनर संजय जोशी जी के लिए भी जोरदार तालियां और स्वीट पैरट्स ग्रुप के हमारे बैक सपोर्टर अमित भाई के लिए भी जोरदार तालियां। हमेशा उनका सपोर्ट रहता है और हमेशा सपोर्ट करते भी है। थैंक यू। आज की ये महफिल में, आपकी सुनहरी शाम में बहुत ही रंगारंग, बहुत ही सुनहरे गाने सब लोगों ने लाए हैं। हमारे खास सिंगर अपनी तैयारी करके आए हैं। बहुत सारे नगमे आशा जी के, लता जी के नगमे हैं और भी बहुत सारे नगमे हैं। किशोर जी के हैं, रफ़ी जी के हैं, मन्नादा के हैं। अलग अलग नगमे यहाँ पे पेश होने जा रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आमंत्रित करता हूँ गजानन जी और बहुत ही प्यारा गीत जिंदगी भर नहीं भूलेगी, ये गाना पेश करने के लिए आ रहे हैं आपके सामने गजानन जी। और हर एक सिंगर को तालियों से नवाजे, क्योंकि जिंदगी भर नहीं भूलेगी वो बरसात की रात, एक अनजान हसीना से मुलाकात की रात, जिंदगी भर नहीं भूलेगी। बरसता पानी, हाय वो रे
गजानन जी बहुत खूब